Chemistry chapter 1, chemical reactions and equations. Let's start the chapter. Okay, so we are familiar with many chemical changes around us. Some examples are given over here, so you can just read them out. If you cut an apple, after some time it becomes brown, right? Iron gets rusted when exposed to humid conditions. Burning of candle is, of course, a chemical change. New substances are produced, such as carbon dioxide and water vapor. Burning of fuels is a chemical change. Cooking of food is chemical change. Digestion of food. Curdling of milk, or milk becoming sour in during hot summer. Grapes getting fermented. Respiration, these are all chemical changes. Now, why are these changes known as chemical changes? See, the only reason why I term them as chemical changes is formation. Just a moment. Okay. Formation of new substances. Whenever new substances are formed, that means a chemical change has happened. Okay, whenever new substances are formed, chemical changes happen. That is the whole idea behind this chapter. Okay, so in this chapter, we are going to study chemical reactions. Please note. Keep your notebooks and pens handy, so it will help you to take the notes. Chemical reaction, the first thing we are going to study, the definition of chemical reaction. A chemical reaction is a process which transforms one or more substances into new substances. Please note the definition. A chemical reaction is a process which transforms one or more substances into new substances. So here also the main point to be noted is chemical reaction is a process in which new substances are formed, right? During chemical reaction, new substances with new properties are formed. And to learn about chemical reaction, let us perform the following activities. These activities are very, very important. Okay, let us study them one by one. The first activity is to study the chemical reaction between lead nitrate and potassium iodide. Right? Lead nitrate and potassium iodide. Okay. So what do you need to do over here? First, understand that lead nitrate and potassium iodide are known as your reactants. Lead nitrate and potassium iodide are your reactants. You have to take aqueous solutions. You know what is aqueous solution? Aqueous solution is solution of anything in water. I hope you are noting all these points down. Aqueous solution is solution of anything in water. So you have to take aqueous solution of lead nitrate and potassium iodide in two test tubes. This is a test tube. Right, this is known as a test tube. You must have seen in chemical lab. Okay, both the solutions are clear and colorless. Note the color. Lead nitrate as well as potassium iodide, both are colorless. Both are colorless. Okay, add potassium nitrate to lead nitrate solution. So what you have done is you mixed them, you added them to each other. As soon as you mix them, you see a yellow PPT. What do you mean by PPT? Here PPT means not PowerPoint presentation, but PPT means precipitate. Precipitate. Now what is precipitate? Now in your normal English dictionary, if you find the first meaning of the word precipitate or precipitation, it literally transforms or translates into rain. Precipitation means rain. But in chemistry, this is normal English, okay? In chemistry,
precipitation or precipitate means an insoluble substance, an insoluble substance, okay, which settles down, which settles down when you mix two or more reactants. When two or more reactants are mixed, an insoluble substance which settles down is known as precipitate. Now here the precipitate can be clearly seen as yellow substance. And what is that yellow substance? Lead iodide. So lead nitrate and potassium iodide reacted and they formed yellow precipitate of lead iodide. Okay, please remember all these details. You must remember each and every reaction with all observations. Here, what was the observation? The observation was formation of precipitate. What was the color of the precipitate? Yellow. So all these are observation, formation of yellow precipitate. What is the name of the precipitate? Lead iodide. What is the name of the reactants? Lead nitrate and potassium iodide. What was the original color of lead nitrate and potassium iodide? Colorless. What are they known as? Reactants. Right? In what form were they reacted? Aqueous solution. What is aqueous solution? Solution in water. What happens when you mix them? Yellow precipitate of lead iodide is formed. So this is the first part. What we are doing is we are analyzing a chemical reaction. This is known as analytical chemistry, analyzing a chemical reaction and knowing what is happening, what color changes are happening. Now this whole analysis can be summed up with the help of a chemical reaction, which is a shorthand representation of a chemical. I think I just said something wrong. I will say it again. The whole process of chemical reaction can be represented in a short form, in a shorthand form, with the help of chemical equation. Okay, so the whole thing can be represented in a short way with the help of chemical equation. That is what we have to learn in this chapter. Let's go ahead. Activity number 2 is ready for you. Burning of magnesium ribbon. Now, what is magnesium? What is magnesium ribbon? Magnesium is a metal. Ribbon, why they call it a ribbon? They call it a ribbon because magnesium is available in the market in the form of small pieces, small flat pieces, right, which are lightweight, and they are known as ribbons, magnesium ribbons. So this is a magnesium ribbon over here, which you see, they are burnt in a flame, right? First, they are rubbed by sandpaper, so whatever impurities are stuck on the surface of magnesium should be removed, right? And then you have to hold it with the tongs and pair of tongs, and then put it over a flame. When you put it over a flame, you observe that magnesium ribbon burns slowly with a dazzling white flame. Dazzling means very, very bright. It dazzles your eyes, right? You don't look at the flame directly. You should not look at it for more time. Otherwise, your eyes can get damaged. And it changes into a white powder. What is this white powder? It is ash. And that chemical name of that ash is magnesium oxide. You have to collect the white powder formed on a watch glass. Watch glass is again a kind of a glass dish, right? This is a watch glass. So ash is collected on a watch glass. That is magnesium oxide is collected on that dish. When a moist red litmus paper is brought in contact with the ash, that is magnesium oxide, it turns blue. Red litmus turns blue. You know when the red litmus turns blue? Red litmus. What is red litmus? Red litmus is an indicator. I hope you are taking a note.
red litmus, which is an indicator, it turns into blue. Why does it change the color? Just a moment. Why does it change color? Why does red litmus change color? Why does it become blue? Whenever this indicator is introduced in an acidic or a basic medium, it changes its color. So red to blue means the substance is alkaline or basic substance. So magnesium oxide is a basic substance. Basic means opposite of acidic. We are going to study about acid, bases and salts in the second chapter, okay, in detail. So for now, because you should know what is happening, that's why I'm just giving you this lecture. Keep on noting it down. You had taken a magnesium ribbon, you had cleaned it thoroughly with the help of sandpaper, so the impurities which got stuck on it can get removed, and then you held it over a flame with a pair of tongs, and then it started burning with a dazzling white flame and changes into white powder, which was ash, and its chemical name was magnesium oxide. When you introduced moist red litmus paper into the ash, it became blue. It shows that magnesium oxide is basic in nature, and that's why red litmus paper becomes blue. So this activity shows magnesium reacts with oxygen present of air to form magnesium oxide, and a chemical reaction has occurred. Again, what is the if you want to summarize this whole thing, whole chemical reaction, you can write it as magnesium plus oxygen in the presence of air gives magnesium oxide. Of course, you have to burn it, you have to heat it. Okay, so this, what I have written here, is a word form, word format of chemical reaction. You have to study more of these type of chemical reaction. Okay, word form of chemical reaction I've just showed you, right? Okay, let's move on to the next page. This was the second activity, third activity, to study the reaction between sodium carbonate and dilute sulfuric acid. Okay, what is sodium carbonate? Sodium carbonate is a salt. Sodium carbonate is a salt. And what is dilute sulfuric acid? It is an acid, right? Dilute. What do you mean by dilute? Dilute means acid in which water is added. You cannot add water to acid. You have to add acid to water, that too slowly. That is how you dilute acid. Okay, but acid plus water is known as dilute acid. Okay, sodium carbonate is a chemical, right? Sodium carbonate is a chemical, which is basically the nature of this chemical is salt. It is a salt. What happens when these two react? You observe effervescence. Remember the meaning of the word, also the spelling. Effervescence. What is effervescence? Effervescence means fizz. Okay, the meaning of effervescence is fizz. You know fizz? Whenever you open a soft drink bottle, you see the fizz coming out. That is effervescence. That is the same effect you will observe when you add sodium carbonate to dilute sulfuric acid, or when you add dilute sulfuric acid to sodium carbonate. So why this effervescence? Why do you see the bubbles? You see the bubbles because of a chemical reaction. It is not always so that there is a chemical reaction wherever there is effervescence. Jabhi bhi fizz hoga, matlab chemical reaction ho raha hai. Aisa nahi hai. Theek hai, aisa bilkul nahi hai. But is case mein fizz kyun aaya? Kyunki humne do cheezon ko mix kiya. So why? Because there is a chemical reaction. Okay. So what happens, what is formed in this chemical reaction, ये हमें बताया नहीं है. ये हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं, ठीक है? इसको हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे कि सोडियम कार्बोनेट का फॉर्मूला क्या है. Na2CO3 सोडियम कार्बोनेट जब
सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो क्या बनता है? ये मैं केमिकल रिएक्शन लिख रहा हूँ, केमिकल रिएक्शन लिख रहा हूँ, लेकिन अभी मैं इसको कंप्लीट नहीं करूँगा क्योंकि तुम्हें सिर्फ एग्जाम्पल दिए जा रहे हैं कि केमिकल रिएक्शन होता क्या है। केमिस्ट, अभी तुमने नॉर्मल केमिकल रिएक्शन के जस्ट एग्जाम्पल्स मैंने तुम्हें बताए, जैसे कुकिंग ऑफ फूड है ना, फिर तुम्हारा रेस्पिरेशन, फिर रस्टिंग, फिर बर्निंग ऑफ कैंडल, फिर राइपनिंग ऑफ फ्रूट्स, फिर फर्मेंटेशन ऑफ ग्रेप्स, ये सब केमिकल रिएक्शन है। लेकिन ये सब ना तुम्हारे डेली लाइफ में होने वाले कॉम्प्लेक्स केमिकल रिएक्शन है। यहाँ पे जो एक्टिविटी के हेल्प से तुम्हें बताए जा रहे हैं, दोज आर स्पेसिफिक सिंपल केमिकल रिएक्शन हैपनिंग इन केमिस्ट्री लैब। डेली लाइफ में तुम ये नहीं देखोगे, ये केमिकल लैब में होते हैं और ये सिंपल है। अगर तुम रस्टिंग ऑफ आयन देखो, वो भी काफी सिंपल है, बट दूसरे जो है, जैसे कुकिंग ऑफ फूड है या फिर फर्मेंटेशन है या राइपनिंग ऑफ फ्रूट है, ये सारे कॉम्प्लेक्स केमिकल रिएक्शन नेचर में होते हैं। चीजें बहुत सिंपल है, एक फ्रूट राइप हो गया, समझना बहुत आसान है, बट सोडियम कार्बोनेट और सल्फ्यूरिक एसिड नाम सुनते ही बुखार आ जाता है क्योंकि सिंपल नहीं लगता। क्यों? क्योंकि पहली बार सुन रहे हैं। बट एक्चुअली ये वाला रिएक्शन, ये वाली जो एक्टिविटीज तुम पढ़ रहे हो, ये ज्यादा सिंपल है। ठीक है, इसके बारे में हमें पढ़ना है। सो केमिकल टर्म्स से, केमिकल फॉर्मूले, केमिकल नेम्स, ये सारी चीजों के साथ तुम्हें, यू हैव टू बिकम मोर फेमिलियर। ठीक है, एक्टिविटी 4 पे आते हैं। जिंक एंड एसिड, जिंक पता है क्या होता है? व्हाट इज जिंक? जिंक होता है एक मेटल, और एसिड मतलब हम बेसिकली स्टडी कर रहे हैं रिएक्शन बिटवीन अ मेटल एंड एसिड, मेटल और एसिड के बीच का रिएक्शन। ठीक है, क्या होता है? देखो, एक कोनिकल फ्लास्क लिया है, ये कोनिकल फ्लास्क है। ये केमिस्ट्री लैब में जो इंस्ट्रूमेंट्स यूज होते हैं, जो एपरेटस, इंस्ट्रूमेंट्स तो नहीं बोल सकते, एपरेटस, एपरेटस जो यूज होते हैं, उनके भी नाम समझ लो। अभी तक तुमने टेस्ट ट्यूब पढ़ा था, ठीक है, क्या क्या पढ़ा देखो, अभी ऊपर जाके बताता हूँ। टेस्ट ट्यूब पढ़ा, फिर बर्नर, बर्नर देखा तुमने यहाँ पे, बर्नर जिससे फ्लेम निकलता है, सब देखा होगा, केमिकल लैब में जाके देखो। वॉच ग्लास, टोंग्स, ये सब रहता है केमिकल लैब, राइट? टेस्ट ट्यूब्स, कोनिकल फ्लास्क अभी आया, एक कॉर्क लगा है कोनिकल फ्लास्क, उसको बंद करने के लिए, और वो कॉर्क में एक होल है, और वो होल में एक पाइप डाला है, एक फनल तो नहीं बोल सकते, बट एक पाइप डाला है। ठीक है, ग्लास ट्यूब या पाइप भी बोल सकते हैं इसको। अच्छा, ये कोनिकल फ्लास्क के अंदर ऑलरेडी जिंक ग्रैन्यूल्स थे, ठीक है, जिंक ग्रैन्यूल्स के ऊपर वो लोग ने डाला है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। ये यहाँ पे सल्फ्यूरिक एसिड बताया, लेकिन यहाँ पे बोला है हाइड्रोक्लोरिक एसिड भी चलेगा, सल्फ्यूरिक एसिड भी चलेगा, और ये भी डाइल्यूट होना चाहिए। ठीक है, डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक या फिर सल्फ्यूरिक एसिड यहाँ पे इसके ऊपर डालना है। तो जिंक जो मेटल है और एसिड, वो रिएक्ट करते हैं और हाइड्रोजन गैस बनता है। हाइड्रोजन गैस पता है तुम्हें क्या होता है? हाइड्रोजन एक बहुत ही लाइट गैस है, सबसे लाइटेस्ट गैस है, और हाइड्रोजन एक्सट्रीमली इनफ्लेमेबल है। इनफ्लेमेबल मतलब इट कैन कैच फायर, कम्बस्टिबल है, कम्बस्टिबल, इनफ्लेमेबल कम्बस्टिबल एक ही बात है। ठीक है, सो हाइड्रोजन प्रोड्यूस होता है। कैसे पता चलेगा कि ये जो प्रोड्यूस हुआ है हाइड्रोजन? बबल्स निकलेंगे, तो बबल्स तो किसी भी गैस के हो सकते हैं, हाइड्रोजन ही है, कैसे पता चलेगा? ये ग्लास ट्यूब जो डाली है ना कॉर्क से, होल से, वो ग्लास की ट्यूब से हाइड्रोजन जब एस्केप करके बाहर आएगा, तब हम वहां पे एक बर्निंग स्प्लिंटर रख देंगे या फिर ग्लोइंग स्प्लिंटर। ग्लोइंग स्प्लिंटर मतलब लकड़ी का एक टुकड़ा होता है जिसको हमने आग लगाई होती है, मतलब जलता हुआ लकड़ी का छोटा पतला सा टुकड़ा। ठीक है, उसको हम लोग अगर वो ग्लास ट्यूब के ऊपर रखेंगे तो इट विल बर्न विथ अ पॉप साउंड, वहां पे एक छोटा सा एक्सप्लोजन होगा, पॉप ऐसा साउंड आएगा। तो इसका मतलब है वो हाइड्रोजन गैस था जो अंदर बना है इस रिएक्शन से।
तो हम लोग बोल सकते हैं कि जिंक और डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक या फिर सल्फ्यूरिक एसिड जब रिएक्ट करते हैं तो ये हाइड्रोजन गैस बनाते हैं। तुम एक चीज नोट कर रहे हो, ये सारी एक्टिविटी में नई नई चीजें बन रही है। सो केमिकल रिएक्शन या केमिकल इक्वेशन या जो भी बोल दो इसको, केमिकल प्रोसेस, इसमें एक चीज पक्की है कि न्यू थिंग्स आर टू बी फॉर्म, न्यू थिंग्स विल डेफिनेटली फॉर्म। पहले में क्या बना था न्यू थिंग्स? येलो प्रेसिपिटेट, लेड आयोडाइड का। दूसरे में क्या बना? मैग्नीशियम ऑक्साइड बना, राइट? तीसरे में क्या बना? एफरवेसेंस के साथ क्या रिलीज हुआ? ये नहीं बताया था एफरवेसेंस के साथ। मैं तुम्हें बताता हूँ कि जो एफरवेसेंस होता है इससे बनता है, इससे निकलता है CO2, कार्बन डाइऑक्साइड बनता है। दिस इज द न्यू सब्सटेंस विच इज फॉर्म। फोर्थ में क्या बना? हाइड्रोजन गैस बना, राइट? सो ये चारों एक्टिविटी से हमें क्या समझ में आता है? केमिकल रिएक्शंस आर द प्रोसेसेस इन विच न्यू सब्सटेंसेस विद न्यू प्रॉपर्टीज आर फॉर्म, ठीक है? केमिकल रिएक्शन, ये नोट कर लो, ये डेफिनेशन नोट कर लो, ठीक है? नोटबुक लेके बैठो और ये नोट करते रहो डेफिनेशंस। केमिकल रिएक्शंस आर प्रोसेसेस इन विच न्यू सब्सटेंसेस विद न्यू प्रॉपर्टीज आर फॉर्म। इससे पहले हमने क्या डेफिनेशन पढ़ा था? इससे पहले हमने पढ़ा था ये, केमिकल रिएक्शन इज अ प्रोसेस विच ट्रांसफॉर्म्स वन और मोर सब्सटेंस इनटू न्यू सब्सटेंसेस। उससे भी ज्यादा रिफाइंड डेफिनेशन ये है, केमिकल रिएक्शंस आर द प्रोसेसेस इन विच न्यू सब्सटेंसेस विथ न्यू प्रॉपर्टीज आर फॉर्म, ठीक है? चलो आगे बढ़ते हैं। लेट अस स्टडी कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ केमिकल रिएक्शन। तो केमिकल रिएक्शन हमेशा जब होते हैं तो कुछ ना कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स के साथ ही होते हैं। दे आर अकम्पनीड बाय सम चेंजेस, जो ऑब्जर्वेबल चेंजेस हैं। ये इजीली ऑब्जर्वेबल चेंजेस जो हमेशा केमिकल रिएक्शंस के हिसाब से, उस वजह से होते हैं, उसको हम लोग कैरेक्टरिस्टिक्स बोलते हैं। तो कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स है? देखो, पहली है चेंज इन स्टेट। चेंज इन स्टेट मतलब क्या होता है? कुछ केमिकल रिएक्शंस में देर आर इट इज ऑब्जर्व दैट सम चेंज इन स्टेट टेक्स प्लेस। एग्जाम्पल लिया है वो लोग ने सॉलिड वैक्स का। जब सॉलिड वैक्स को हम कैंडल में बर्न करते हैं तो क्या होता है? वाटर वेपर और कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म होते हैं, और ये वाटर वेपर और कार्बन डाइऑक्साइड क्या है? न्यू सब्सटेंसेस। और जब भी न्यू सब्सटेंसेस बने इसका मतलब क्या हुआ? केमिकल रिएक्शन। बट साथ साथ और एक चीज हुई, ये सॉलिड वैक्स मेल्ट होके लिक्विड बन गया। मतलब केमिकल रिएक्शन में चेंज ऑफ स्टेट हो सकता है। चेंज इन कलर, चेंज इन कलर का हमने पहला ही एग्जाम्पल दिया, लेड नाइट्रेट और पोटेशियम आयोडाइड में चेंज इन स्टेट हुआ था कि नहीं हुआ था? आई एम सॉरी, चेंज इन कलर हुआ था कि नहीं हुआ था? यस, लेड नाइट्रेट और पोटेशियम आयोडाइड में क्या बना था? लेड आयोडाइड। इसको क्या बोला था हमने? ये लेड आयोडाइड को हमने बोला था प्रेसिपिटेट। प्रेसिपिटेट, प्रेसिपिटेट का कलर क्या था? येलो। येलो है तो येलो में लिखना चाहिए, नहीं, इसके ऊपर मैं ऐसे येलो कर देता हूँ। हाँ, येलो प्रेसिपिटेट, राइट? तो ये था चेंज इन कलर। पहले कलरलेस था लेड नाइट्राइड और पोटेशियम आयोडाइड, और बाद में प्रेसिपिटेट बन गया, ठीक है? येलो कलर का प्रेसिपिटेट मतलब कलर चेंज हुआ। रस्टिंग ऑफ नेल्स में भी तो होता है, आयन पहले मेटालिक कलर का होता है, फिर ब्राउन कलर का रस्ट बन जाता है, राइट? नेल्स वर ब्लैक, ये लोग ब्लैक बोल रहे हैं, एक्चुअली वो डार्क ग्रे मेटालिक कलर होता है, बट उससे ब्राउन कलर का रस्ट, मतलब न्यू कलर चेंज हुआ, मतलब केमिकल रिएक्शन हुआ। तो मतलब केमिकल रिएक्शन में क्या क्या हो सकता है ये बता रहे हैं। चेंज इन स्टेट हो सकता है, चेंज इन कलर हो सकता है, थर्ड है फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट, अभी हमने देखा लेड आयोडाइड वाला, राइट? उसके बाद इवोल्यूशन ऑफ गैस हो सकता है। इवोल्यूशन ऑफ गैस का एग्जाम्पल हमने ऑलरेडी देखा है, कौन सा था वो? मेटल, एनी मेटल प्लस एसिड, क्या रिलीज होता है इससे? हाइड्रोजन। हाइड्रोजन इवॉल्व होता है, रिलीज होता है। तो इवोल्यूशन ऑफ गैस हो सकता है केमिकल रिएक्शन में। चेंज इन टेम्परेचर, यहाँ पे बहुत ध्यान रखना है, इसमें से क्वेश्चन आते हैं। सम केमिकल रिएक्शंस आर एकम्पनीड बाय चेंज इन टेम्परेचर।
जब वाटर को क्विक क्लाइम में डालते हैं। हाँ, अब ये क्विक क्लाइम क्या है, मैं तुम्हारे साथ ना ग्रुप में एक पेज शेयर करूंगा, दैट इज अ पीडीएफ। वो पीडीएफ थोड़ा पढ़ लेना, उसमें ऐसे जो नाम है ना, कॉमन नेम ऑफ केमिकल्स, प्लस उनके जो उनका केमिकल नेम क्या है, उनके केमिकल फॉर्मूला क्या है, वो सब दिया हुआ है। क्विक क्लाइम का मतलब होता है कैल्शियम ऑक्साइड, CaO, कैल्शियम ऑक्साइड, ये उसका केमिकल फॉर्मूला लिखा है मैंने। तो कैल्शियम ऑक्साइड के साथ, क्विक लाइम के साथ जब वाटर बनता है, ठीक है, तो स्लेकेड लाइम बनता है, स्लेकेड लाइम। अब ये स्लेकेड लाइम क्या है, स्लेकेड लाइम है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, CaOH2, ये है स्लेकेड लाइम, स्लेकेड लाइम। नोट करना है तो कर लो, ये है क्विक लाइम, क्विक लाइम, ठीक है। क्विक लाइम कैल्शियम ऑक्साइड, स्लेकेड लाइम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। तो कैसे बना क्विक लाइम, कैल्शियम ऑक्साइड में मैंने पानी डाल दिया। अब जब मैं पानी डालता हूं तो बहुत हीट रिलीज होती है और रिएक्शन मिक्सचर बहुत हॉट हो जाता है। तुम अगर ये टेस्ट ट्यूब को टच करोगे तो यू विल फील दैट इट इज वेरी हॉट, मीन्स हीट इज रिलीज्ड, हीट रिलीज्ड। तो कुछ केमिकल रिएक्शन में हीट भी रिलीज होती है, और ऐसे केमिकल रिएक्शन जिसमें हीट रिलीज होती है, इसका नाम क्या होता है पता है क्या तुमको? ये मैं आगे पढ़ने वाले हैं हम लोग, लेकिन अभी भी पूछ रहा हूं, उनका नाम क्या होता है जिसमें हीट रिलीज होती है? इनको बोलते हैं एक्सोथर्मिक रिएक्शंस, एक्सोथर्मिक रिएक्शंस। एक्सोथर्मिक रिएक्शन में क्या होता है, हीट रिलीज होती है, ठीक है। कभी कभी टेम्परेचर कम भी होता है और हीट एब्जॉर्ब भी हो जाती है। एग्जाम्पल दिया यहाँ ये लोगों ने बैरियम हाइड्रोक्साइड, बैरियम हाइड्रोक्साइड BaOH2, बैरियम हाइड्रोक्साइड। बैरियम हाइड्रोक्साइड को जब अमोनियम क्लोराइड में डालते हैं, अमोनियम क्लोराइड, ये सब केमिकल के नाम है, ठीक है। अमोनियम क्लोराइड NH4Cl, अमोनियम क्लोराइड। तो जब इन दोनों को टेस्ट ट्यूब में डालते हैं तो क्या होता है, टेम्परेचर कम होता है, टेम्परेचर कम होता है, बीकर कोल्ड हो जाता है, टेस्ट ट्यूब कोल्ड हो जाती है। इसका मतलब इसमें हीट एब्जॉर्ब हुई। ये कौन सा टाइप का रिएक्शन है, एंडोथर्मिक, सॉरी जस्ट मोमेंट, कौन से टाइप का रिएक्शन है, एंडो थर्मिक। उसका उल्टा क्या था जिसमें हीट रिलीज होती है, एक्सोथर्मिक, और ये क्या है, एंडोथर्मिक, ठीक है। ये दो टाइप के हीट चेंज इन टेम्परेचर दिखाने वाले दो टाइप के रिएक्शन है, ठीक है। मतलब अगर हम समराइज करें, इनको कंक्लूड करें, तो चेंज इन स्टेट दिखता है केमिकल रिएक्शन में, चेंज इन कलर, फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट, इवोल्यूशन ऑफ गैस, और इवोल्यूशन और एब्जॉर्प्शन ऑफ हीट एनर्जी। चलो ये तो हो गया कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ केमिकल रिएक्शन। अब हम आते हैं केमिकल इक्वेशन। कैरेक्टरिस्टिक में हम लोग और डीप में जा सकते हैं, और सबके एग्जाम्पल तुम्हारे सबके पास एस चांद डेफिनेटली होगी, राइट। एस चांद में हर एक के ना बहुत सारे एग्जाम्पल दिए हैं। अगर मैं यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल नहीं बता पाता हूँ तो वहां पे तुम्हें और मिल जाएंगे, ठीक है। ये सारे जितने भी एग्जाम्पल है सब लर्न करना है। केमिस्ट्री में तुम्हें इंफॉर्मेशन लर्न ही करनी पड़ेगी, बिकॉज लॉजिक नहीं है इसके पीछे, इंफॉर्मेशन है, ठीक है। फिजिक्स में समझना पड़ता है, मैथ्स में चीजें समझनी पड़ती है, फिर भी फॉर्मूले तो लर्न करने ही पड़ते हैं। केमिस्ट्री में तो लॉजिक बहुत ही मिनिमल, प्योर प्योर इंफॉर्मेशन है। तो तुम्हें, क्योंकि कलर येलो है, उसमें समझना क्या है, कलर येलो है तो है, इसको याद करना है तुमको, राइट। लेड आयोडाइड का कलर येलो है, प्रेसिपिटेट बनता है, गैस इवॉल्व होता है, एफर्वेसेंस का मीनिंग ये है, एक्सोथर्मिक एंडोथर्मिक का मीनिंग क्या है, ये सब लर्न करना पड़ेगा, राइट। केमिकल इक्वेशन, ओके लेट्स सी क्या है ये केमिकल इक्वेशन। सो अ केमिकल इक्वेशन इज अ स्टेटमेंट, नोट कर लेना, यूज्ड इन केमिस्ट्री टू रिप्रेजेंट अ केमिकल रिएक्शन। ये एक स्टेटमेंट है,
ठीक है। और इस स्टेटमेंट में हम लोग शॉर्ट हैंड मेथड, शॉर्ट फॉर्म मेथड का यूज करें। जैसे कि हमने फर्स्ट एक्टिविटी में क्या पढ़ा था, लेड नाइट्रेट और पोटेशियम आयोडाइड जो हमारे रिएक्टेंट्स थे उनको हमने जब मिक्स किया राइट, और टेस्ट ट्यूब में डाला तो हमें क्या मिला, लेड आयोडाइड। और क्या मिला वो नहीं बताया था वहां पे, अभी बता रहे हैं। लेड आयोडाइड का कलर क्या था, लेड आयोडाइड का कलर क्या था, येलो राइट। तो हमें लेड आयोडाइड मिला प्लस पोटेशियम नाइट्रेट का सल्यूशन मिला, सल्यूशन ठीक है। मैग्नीशियम को हमने ऑक्सीजन के प्रेजेंस में बर्न किया तो हमें क्या मिला, हमें मिला मैग्नीशियम ऑक्साइड, मैग्नीशियम ऑक्साइड राइट। अब यहां पे अगर तुम देखोगे एक एरो है, एरो के लेफ्ट हैंड साइड में दो या दो से ज्यादा केमिकल्स है उनके बीच में प्लस की साइन है, एरो के राइट हैंड साइड में दो, एक या एक से ज्यादा प्रोडक्ट्स है जिनके बीच में प्लस की साइन है, अगर एक से ज्यादा प्रोडक्ट है तो। ये जो तुम फॉर्मेशन देख रहे हो ये है केमिकल रिएक्शन, लेकिन इसको हम लोग वर्ड इक्वेशन बोलेंगे। ये क्या है, दिस इज अ वर्ड इक्वेशन ठीक है। सिंबॉल इक्वेशन, सिंबॉल इक्वेशन क्या होता है, यही वर्ड इक्वेशन को हम और शॉर्ट कर दें और सिंबॉल्स के फॉर्म में अगर रिप्रेजेंट करें तो ये सिंबॉल इक्वेशन बन जाएगा। जैसे कि 2mg plus O2 gives 2mgO, मतलब मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन गिव्स मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो यहां पे इंफॉर्मेशन और ज्यादा मिलती है। इंफॉर्मेशन क्या मिलती है हमें, दो एटम मैग्नीशियम के हैं, एक मॉलिक्यूल ऑक्सीजन का है और दो मॉलिक्यूल है मैग्नीशियम ऑक्साइड के। ये हमें वर्ड इक्वेशन से नहीं समझ में आ रहा था, यही हमें समझना है 10th के फर्स्ट चैप्टर में केमिस्ट्री में। सो केमिकल इक्वेशन का दूसरा डेफिनेशन, अ शॉर्ट हैंड रिप्रेजेंटेशन ऑफ अ केमिकल चेंज इन टर्म्स ऑफ सिंबल एंड फॉर्मूले ऑफ सब्सटेंसेस इन्वॉल्व्ड इन इट। इसको प्लीज लर्न कर लेना, लिख लेना पहले तो। अ शॉर्ट हैंड रिप्रेजेंटेशन, शॉर्ट हैंड मतलब शॉर्ट फॉर्म में, ऑफ अ केमिकल चेंज इन टर्म्स ऑफ सिंबॉल्स, इन टर्म्स ऑफ सिंबॉल्स एंड फॉर्मूले। तो शॉर्ट हैंड रिप्रेजेंटेशन करेंगे किसी केमिकल चेंज का और सिंबॉल्स और फॉर्मूले का यूज करेंगे, इसी को हम बोलते हैं केमिकल इक्वेशन। जैसे कि सोडियम कार्बोनेट प्लस सल्फ्यूरिक एसिड गिव्स यू कार्बन डाइऑक्साइड प्लस सोडियम सल्फेट, जिसका इक्वेशन वो लोग ने पहले नहीं दिया था, वो इक्वेशन तुम्हें यहाँ दिख रहा है। ये क्या है, ये दोनों को क्या बोलेंगे, रिएक्टेंट्स राइट। ये दोनों को क्या बोलेंगे हम लोग, प्रोडक्ट्स। अब कैसे लिखते हैं देखो, कुछ स्टेप्स है वो तुम्हें फॉलो करने पड़ेंगे केमिकल रिएक्शन लिखने के लिए। द सिंबल्स एंड फॉर्मूले, नंबर वन फर्स्ट स्टेप देखो, द सिंबल्स एंड फॉर्मूले ऑफ रिएक्टिंग सब्सटेंसेस आर रिटन ऑन द लेफ्ट हैंड साइड विद अ प्लस साइन बिटवीन देम। द सिंबल्स एंड फॉर्मूले ऑफ वेरियस प्रोडक्ट्स आर रिटन ऑन द राइट हैंड साइड ऑफ द एरो with plus sign between them, and an arrow of equal or arrow or sign of equality is put between them. Equality की साइन मैंने नहीं देखी आज तक, एरो ही डालते हैं हमेशा ठीक है। जैसे कि यहाँ पे तुम्हें एक एग्जाम्पल दिया है, ना एग्जाम्पल है जिंक प्लस सल्फ्यूरिक एसिड गिव जिंक सल्फेट प्लस हाइड्रोजन ठीक है। तो ये हो गया तुम्हारा केमिकल इक्वेशन का एग्जाम्पल, बैलेंस्ड एंड अनबैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन। कंसिडर द केमिकल इक्वेशन फॉर द रिएक्शन ऑफ जिंक विथ सल्फ्यूरिक एसिड ठीक है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे पता है, कौन से एलिमेंट प्रेजेंट है और उसके कितने कितने एटम्स प्रेजेंट है दोनों साइड पे, रिएक्टेंट साइड पे और प्रोडक्ट साइड पे, वो ढूंढेंगे। तो पहले तो ये कौन सी साइड है, रिएक्टेंट साइड। पहला कौन सा एटम दिख रहा है तुम्हें, एलिमेंट दिख रहा है जिंक। दूसरा क्या दिख रहा है, हाइड्रोजन, फिर सल्फर, फिर ऑक्सीजन। अच्छा प्रोडक्ट साइड पे जिंक दिख रहा है, हाइड्रोजन दिख रहा है, सल्फर दिख रहा है, ऑक्सीजन दिख रहा है राइट। तो कोई भी दूसरा अलग टाइप का नया एलिमेंट नहीं होना चाहिए,
या फिर मतलब अगर यहाँ सपोज कोई एलिमेंट है तो वही सारे एलिमेंट यहाँ पे होने चाहिए। यहाँ पे कोई ऐसा एलिमेंट नहीं होना चाहिए जो यहाँ पे ना हो, मतलब रिएक्टेंट साइड पे कोई ऐसा एलिमेंट नहीं होना चाहिए जो प्रोडक्ट में ना हो। इसका क्या मतलब होगा कि वो प्रोडक्ट से एलिमेंट ही गायब हो गया आफ्टर केमिकल रिएक्शन, ऐसा नहीं हो सकता है। तुमने 9th स्टैंडर्ड में एक पढ़ा था लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मैटर, कोई भी केमिकल रिएक्शन में मैटर ना तो डिस्ट्रॉय होती है ना तो क्रिएट होती है। तो ना तो तुम प्रोडक्ट या तो रिएक्टेंट साइड में कोई भी नए एलिमेंट को डाल सकते हो, ठीक है। अगर कोई एलिमेंट प्रोडक्ट साइड पे डालोगे तो वो अगर कोई एलिमेंट रिएक्टेंट साइड में डालोगे तो हमने टाइप्स ऑफ एलिमेंट्स ऑन बोथ द साइड्स जो भी है लिस्ट कर लिए, जिंक, हाइड्रोजन, सल्फर, ऑक्सीजन, राइट। अब जिंक के कितने एटम्स हैं ऑन द साइड्स ऑफ रिएक्टेंट, मतलब लेफ्ट हैंड साइड पे जिंक के कितने एटम दिख रहे हैं, जिंक के सबस्क्रिप्ट में या सुपरस्क्रिप्ट में, दैट इज जिंक में यहाँ पे नीचे यहाँ या फिर यहाँ पे कोई ऊपर, यहाँ पे कोई नंबर दिख रहा है तुमको, नहीं दिख रहा है। इसका मतलब है जिंक का सिर्फ यहाँ पे एक एटम। हाइड्रोजन के कितने एटम्स है, H2। देखो हाइड्रोजन के सबस्क्रिप्ट में यहाँ पे 2 है लेकिन उसके आगे कोई नंबर है। जिंक के भी आगे कोई नंबर था क्या, नहीं था, राइट। हाइड्रोजन के आगे आगे भी कोई नंबर नहीं है, सिर्फ सबस्क्रिप्ट में 2 है, मतलब हाइड्रोजन के 2 एटम। सल्फर, अच्छा H2, सल्फर अकेला नहीं है, सल्फर H2SO4 के साथ है। एंड व्हाट इज H2SO4, सल्फ्यूरिक एसिड। ये पूरा एक मॉलिक्यूल है, राइट। इसके आगे अगर 2 लिखा होता, अगर 2 लिखा होता तो सल्फर 2 बन जाता, हाइड्रोजन 4 बन जाता, मतलब ये नंबर सबस्क्रिप्ट के साथ आने वाले सारे नंबर्स के साथ मल्टीप्लाई होता है। तो H2SO4, अगर मैं बोलता हूँ H2SO4, सिर्फ H2SO4, तो इसमें हाइड्रोजन के 2 एटम हैं, सल्फर का 1 एटम है और ऑक्सीजन के 4 एटम। लेकिन अगर मैं आगे 2 लगा देता हूँ तो 2H2SO4 हो जाता है। इसका मतलब है हाइड्रोजन का 2 × 2 4, सल्फर का 1 × 2 2 और ऑक्सीजन का 4 × 2 8 एटम्स हो जाते हैं। मतलब अगर आगे कोई भी नंबर होता है तो उसको मल्टीप्लाई करना पड़ता है हमें ईच इंडिविजुअल एटम्स के साथ, राइट। तो सल्फर के लेफ्ट साइड में मतलब रिएक्टेंट साइड में कितने एटम्स दिख रहे हैं तुम्हें, 1, और ऑक्सीजन के 4। अब देखते हैं प्रोडक्ट साइड में क्या है, जिंक के कितने एटम है, 1, हाइड्रोजन के 2, सल्फर के 1, ऑक्सीजन का 4। तो जितने एटम्स रिएक्टेंट साइड में हैं, जिस जिस एलिमेंट के जितने एटम रिएक्टेंट साइड में, उतने ही एलिमेंट उन सारे एटम्स के, और कोई एटम नया नहीं है, उन सारे एटम्स के उतने ही, उन सारे एलिमेंट्स के उतने ही एटम्स रिएक्टेंट साइड प्रोडक्ट साइड पे भी है, राइट। इसका मतलब है क्या है, ये जो इक्वेशन है इट इज अ बैलेंस्ड इक्वेशन है। हमने इन शॉर्ट RHS, LHS और RHS को इक्वेट कर दिया, मतलब इक्वेट ही था ऑलरेडी, हमने सिर्फ उसको देखा है कि इक्वेट है कि नहीं है। तो इक्वल है मतलब ये है बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन, ठीक है, बैलेंस केमिकल इक्वेशन हो गया। ओके, यहाँ पे देखो MgO2 गिव्स MgO, मैग्नीशियम कितने हैं, 1, ऑक्सीजन कितने हैं, 2। ये कहाँ पे, रिएक्टेंट साइड में, और प्रोडक्ट साइड में मैग्नीशियम कितने हैं, 1, और ऑक्सीजन कितने हैं, 1। क्या ये बैलेंस्ड है, नहीं, ये अनबैलेंस्ड इक्वेशन है। क्यों, क्योंकि नंबर ऑफ एटम्स ऑफ ऑक्सीजन, नंबर ऑफ एटम्स ऑफ ऑक्सीजन ऑन रिएक्टेंट साइड इज नॉट इक्वल टू नंबर ऑफ एटम्स ऑफ ऑक्सीजन ऑन प्रोडक्ट साइड, ठीक है, इसके लिए ये अनबैलेंस्ड। तो अनबैलेंस्ड इक्वेशन में प्रॉब्लम क्या है, अनबैलेंस्ड इक्वेशन हमेशा याद रखो
It is against the law of conservation of mass. लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास क्या बोलता है? टोटल मास ऑफ रिएक्टेंट्स हमेशा टोटल मास ऑफ प्रोडक्ट से इक्वली होना चाहिए आफ्टर द केमिकल रिएक्शन. टोटल मास ऑफ द रिएक्टेंट बिफोर द केमिकल रिएक्शन मस्ट बी इक्वल टू टोटल मास ऑफ प्रोडक्ट आफ्टर द केमिकल रिएक्शन. तो अगर ये होता है तो ही एक इक्वेशन बैलेंस्ड होता है. इसका दूसरा मीनिंग ये है कि एटम कभी भी क्रिएट या डिस्ट्रॉय नहीं होता ड्यूरिंग केमिकल रिएक्शन. ड्यूरिंग केमिकल रिएक्शन एटम्स कभी डिस्ट्रॉय या क्रिएट नहीं होते. देयरफॉर द नंबर ऑफ एटम्स ऑफ ईच काइंड इन द रिएक्शन मस्ट बी इक्वल टू नंबर ऑफ एटम्स ऑफ ईच काइंड इन द रिएक्टेंट साइड मस्ट बी इक्वल टू दोज इन द प्रोडक्ट साइड. सो केमिकल इक्वेशन को और एक तरीके से हम डिफाइन कर सकते हैं. अ रिएक्शन अ केमिकल इक्वेशन विच हैज इक्वल नंबर ऑफ एटम्स इन ईच एलिमेंट इन द रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट प्रोडक्ट इज कॉल्ड बैलेंस इक्वेशन. तो ये केमिकल रिएक्शन या केमिकल इक्वेशन या बैलेंस केमिकल इक्वेशन का और एक डेफिनेशन. ऑन द अदर हैंड और एक वो लोग ने डिफाइन किया है, अ केमिकल इक्वेशन इन विच द नंबर ऑफ एटम्स ऑफ ईच काइंड आर नॉट इक्वल इन द रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स इज कॉल्ड एन अनबैलेंस केमिकल इक्वेशन और अ स्केलेटल इक्वेशन. स्केलेटल इक्वेशन वो होता है जिसमें इक्वेशन बैलेंस नहीं होता, इसे हमें बैलेंस करना पड़ता है. करना क्यों पड़ेगा? क्योंकि हमें लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास को फॉलो करना है. क्योंकि एटम्स ना तो क्रिएट हो सकते हैं ना तो डिस्ट्रॉय हो सकते हैं. तो हमारा इस चैप्टर का मेन ऑब्जेक्टिव रहेगा टू लर्न हाउ टू बैलेंस द इक्वेशंस. यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं, तुम वीडियो पॉज करके देख सकते हो. ये पहला वाला अनबैलेंस्ड है, फिर बैलेंस है. वैसे अलग अलग एग्जाम्पल्स दिए हैं बैलेंस और अनबैलेंस इक्वेशंस के. एग्जाम्पल से कुछ करना नहीं है, एक बार देख लो बस. इसको लर्न करने की ज़रूरत नहीं है, हम लोग को बैलेंसिंग सीखना है. अच्छा, और एक चीज़ वो लोग ने यहाँ पे बताई है. वाटर का जो मॉलिक्यूल है उसका मॉलिक्यूलर मास हमने ढूंढना सीखा था 9th में, राइट? H2O में हाइड्रोजन का मास क्या है? 1 यूनिट. और ऑक्सीजन का मास कितना है? 16 यूनिट्स. तो H2O का मास कैसे निकालेंगे? H2 मतलब 1 × 2 + 16 कितना होता है? 18 यूनिट्स. ये हाइड्रोजन का मॉलिक्यूलर मास, सॉरी वाटर का मॉलिक्यूलर मास. तो इसका मतलब है 2H2O. अगर दो मॉलिक्यूल है वाटर के तो उसका मास कितना होगा? 2 × 18 कितना होता है? 36 यूनिट्स. 36 यूनिट्स, राइट? अब अगर तुम इसको देखो तो यहाँ पे 2H2O है, मतलब इसका मास टोटल कितना होना चाहिए? 36 यूनिट्स. और यहाँ पे हम लोग अगर मास निकाले तो पता चलेगा 2H2 मतलब 2 × हाइड्रोजन का मास 1 और ऐसे 2 हाइड्रोजन, ठीक है, प्लस ऑक्सीजन. ऑक्सीजन का मास कितना है? 16 × 2. सो 2 × 2 4 हो जाएगा, प्लस 16 × 2 32 हो जाएगा. टोटल कितना आएगा? 36 यूनिट्स, राइट? 36 यूनिट्स. सो टोटल मास ऑन द लेफ्ट हैंड साइड विल बी 36 यूनिट्स. टोटल मास ऑन द राइट हैंड साइड विल बी इज 36 यूनिट्स. मतलब केमिकल रिएक्शन सिर्फ नंबर ऑफ एटम्स को बैलेंस नहीं करता है, वो मास को भी बैलेंस करता है. एक बैलेंस केमिकल इक्वेशन में सिर्फ नंबर ऑफ एटम्स इक्वल नहीं होते हैं बट लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड मतलब रिएक्टेंट साइड और प्रोडक्ट साइड में मास भी इक्वल होते हैं. अच्छा, ये कुछ चीज़ें हैं जो लास्ट ईयर से ली हैं. नेम्स एंड सिम्बॉल्स ऑफ सम कॉमन एलिमेंट्स, क्या तुम्हें ये याद है? ये तुम्हें अपने आप से पूछना चाहिए, क्या तुम्हें याद है ये? ठीक है, अगर तुम्हें इनमें से कुछ भी याद नहीं है इसको नोट कर लो. वीडियो को पॉज करो, इसको नोट करो और ये सारे सिंबल्स को लर्न करो. अगर क्लास शुरू हो गया और मुझे पता चला कि किसी को कोई सिंबल लर्न नहीं हो, देन आई एम गोइंग टू टेक सम एक्शन. एक्शन विल बी हल्का फुल्का. मैं सिर्फ तुम्हें ये पूरा जो टेबल है ये 10 बार लिखने बोलूँगा, नाम के साथ, एलिमेंट और उसके सिंबल के साथ. सिर्फ इतना ही नहीं, आगे और है. ये देखो, ये है वैलेंसीज, क्या तुम्हें ये याद है? प्लस
प्लस वन प्लस टू प्लस थ्री प्लस फोर वैलेंसीज याद है, वैलेंसी का टेबल है ये, इसको भी लर्न कर लो, क्योंकि वैलेंसी नहीं याद रहेगी तो केमिकल फॉर्मूले नहीं बना पाओगे, केमिकल फॉर्मूले नहीं बना पाओगे तो इक्वेशन को बैलेंस कैसे करोगे, राइट? कुछ वैलेंसीज हमने लास्ट ईयर लर्न की थी, ये फिर से तुम्हें लर्न करनी। कुछ नेगेटिव वैलेंसीज है यहाँ पे, राइट? और कुछ पॉली एटोमिक आयन्स की वैलेंसी है, जैसे कि अमोनियम, फिर हाइड्रोक्साइड, बाइकार्बोनेट, नाइट्रेट, एसीटेट, कार्बोनेट, ये सारी वैलेंसीज है। विदाउट वैलेंसीज इस चैप्टर में हम कुछ नहीं कर सकते, ये सब 9th स्टैंडर्ड से आया हुआ है, ठीक है? केमिकल फॉर्मूला कैसे बनाते हैं, इसके स्टेप्स हैं। अब इसके स्टेप्स तुमने ये 9th स्टैंडर्ड में पढ़ा हुआ है। इफ यू वॉन्ट आई कैन शो यू वन एग्जाम्पल फ्रॉम हियर। लेट अस टेक एग्जाम्पल ऑफ कैल्शियम Ca2+ एंड लेट अस टेक सल्फेट SO42-। सो कैल्शियम सल्फेट का फॉर्मूला कैसे बनाते हैं, देखो कहाँ पे दिखाओ, यहाँ पे दिखाओ। ओके, कैल्शियम का सिंबल है Ca, वैलेंसी है 2+। सल्फेट का सिंबल है SO4, वैलेंसी है 2-। ये 2+ यहाँ नीचे चला जाएगा, ये 2- यहाँ नीचे चला जाएगा। तुम्हें ये प्लस और माइनस साइन के मीनिंग तो पता है ना? प्लस मतलब क्या है, इसने इलेक्ट्रॉन डोनेट किया है, और माइनस मतलब इसने इलेक्ट्रॉन गेन किया है। तो प्लस और माइनस का कोई इंटीजर वैल्यू नहीं, ये +2 -2 नहीं है, ये 2+2- है, और इसमें फर्क होता है, ठीक है? सो ये बन जाएगा Ca2SO42, SO4 ब्रैकेट करके फिर 2 लिखना है, और ये 2 2 कट जाता है, जब अगर सेम नंबर होता है तो उसको कट करना है तुम्हें, और ये बन जाएगा Ca SO4, या फिर डायरेक्टली लिख सकते हो Ca SO4, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है? ऐसे बनता है कैल्शियम सल्फेट का फॉर्मूला। तो ये फॉर्मूला कैसे लिखते हैं उसका भी वो लोग ने मेथड यहाँ पे डिस्कस किया है, प्लीज़ एक बार ध्यान से देख लेना, वीडियो पॉज करके देख सकते हो तुम लोग, एक एग्जाम्पल के साथ समझाया। यहाँ पे कुछ और केमिकल फॉर्मूले के एग्जाम्पल्स दिए हैं तुम्हें, ये भी तुम्हारे नॉलेज के लिए अच्छा है, प्लीज एक बार देख लेना। ओके, अब आते हैं हम बैलेंसिंग पे, बैलेंसिंग के ऊपर। तो ये पहला एग्जाम्पल हम पढ़ेंगे नहीं, हमने हम ये खुद बैलेंस करेंगे, मैं तुम्हें सिखाऊंगा बैलेंसिंग कैसे होता है। और ये जो मेथड है जिससे हम बैलेंसिंग करने वाले, वो है हिट एंड ट्रायल मेथड, जो यहाँ पे डिस्क्राइब किए हुए। सो बैलेंसिंग का मीनिंग क्या है? द बैलेंसिंग ऑफ केमिकल इक्वेशन मीन्स टू इक्वलाइज द नंबर ऑफ एटम्स ऑफ ईच एलिमेंट ऑन बोथ साइड ऑफ द इक्वेशन। मतलब इक्वेशन के दोनों साइड पे कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स है उसको इक्वलाइज करना, इसी प्रोसेस को बैलेंसिंग बोलते हैं। Fe+H2O गिव्स Fe3O4+H2O। Fe+H2O गिव्स Fe3O4+H2। ये हमारा स्केलेटल इक्वेशन है। अब मुझे पहले बताओ तुम कि यहाँ पे आयन के कितने एटम्स हैं ऑन द रिएक्टेंट साइड? 1। हाइड्रोजन के कितने हैं? 2। ऑक्सीजन के कितने हैं? 1। ऑन द प्रोडक्ट साइड आयन के कितने एलिमेंट है, कितने आयन एलिमेंट के कितने एटम्स हैं? 3। हाइड्रोजन के 2, ऑक्सीजन के 4, ठीक है? अब रूल समझ लो, कभी भी हम जब बैलेंसिंग शुरू करेंगे तो सबसे पहले हम बैलेंस करेंगे ऑक्सीजन को, फिर करेंगे हाइड्रोजन को, फिर करेंगे नॉन मेटल को, और फिर करेंगे मेटल को। ये हमारा ऑर्डर होगा, पहले ऑक्सीजन, फिर हाइड्रोजन, फिर नॉन मेटल, फिर मेटल, ठीक है? चलो, तो कैसे बैलेंस करना है?
बैलेंस करने के लिए यहाँ पे तुम्हें ये एलिमेंट या फिर ये कंपाउंड के आगे जो स्पेस दिख रही है उसमें तुम कोई भी नंबर ऐड कर सकते हो, ठीक है? सो सबसे पहला रूल है, यू कैन ऐड एनी पॉजिटिव इंटीजर, एनी स्मॉलेस्ट पॉजिटिव इंटीजर इन फ्रंट ऑफ केमिकल फॉर्मूला ऑफ एन एलिमेंट और कंपाउंड। ये तुम कर सकते हो, तुम यहां पे कोई भी नंबर डाल सकते हो उसके फॉर्मूला से पहले, लेकिन तुम क्या नहीं कर सकते? यू कैन, एंड माइंड यू, यू कैन नेवर, यू कैन नेवर चेंज द नंबर प्रेजेंट, यू कैन नेवर चेंज द नंबर प्रेजेंट इन द सबस्क्रिप्ट ऑफ अ केमिकल फॉर्मूला ऑफ एन एलिमेंट और कंपाउंड। इसका क्या मतलब है, इसको नोट कर लेना, और इसका मीनिंग क्या है ये भी बताता हूं मैं तुमको। इसका ये मीनिंग है कि यहां पे तुम्हें, कैन यू सी, आई एम सॉरी अबाउट दैट, कैन यू सी दीज नंबर्स हियर, इसको बोलते हैं सबस्क्रिप्ट। क्या बोलते हैं नंबर्स को? सबस्क्रिप्ट। एक मिनट, ये नंबर को हम बोलते हैं सबस्क्रिप्ट। ये सबस्क्रिप्ट को कोई नहीं छेड़ेगा, इनको कोई हाथ भी नहीं लगाएगा, क्योंकि अगर तुमने इनको छेड़ दिया इसका मतलब है केमिकल फॉर्मूला ही तुमने चेंज कर दिया। तुम्हें केमिकल फॉर्मूला चेंज करने की परमिशन नहीं है। तो परमिशन किस बात की है? परमिशन बैलेंसिंग की है। बैलेंसिंग करने के लिए क्या कर सकते हो तुम? किसी केमिकल फॉर्मूला के आगे तुम एक नंबर लगा सकते हो, बट सबस्क्रिप्ट्स को नहीं छेड़ सकते। ये दो रूल याद रखना, इसके बाद ही तुम बैलेंसिंग सीख सकते हो, ठीक है? सो दो रूल क्लियर हो गए। चलो अब हम लिखते हैं ये केमिकल फॉर्मूला फिर से, और फिर इसको बैलेंस करना मैं सिखाता हूँ तुम्हें। Fe प्लस H2O, मैं स्पेस देके आराम आराम से लिखता हूँ, Fe प्लस H2O गिव्स Fe3O4, ठीक है? Fe3O4 प्लस क्या था? H2। प्लस H2। अब जैसे कि मैंने बोला, सबसे पहले ऑक्सीजन, उसके बाद हाइड्रोजन, उसके बाद नॉन मेटल तो कोई है नहीं, और उसके बाद मेटल। ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, मेटल। कितने ऑक्सीजन प्रेजेंट है लेफ्ट हैंड साइड में? रिएक्टेंट साइड में कितने ऑक्सीजन दिख रहे हैं तुम्हें? एक, वन ऑक्सीजन जो यहाँ पे है। कितने हाइड्रोजन दिख रहे हैं? दो। कितने आयन दिख रहे हैं? एक। कितने ऑक्सीजन दिख रहे हैं ऑन द प्रोडक्ट साइड? चार। कितने हाइड्रोजन दिख रहे हैं? दो। कितने आयन दिख रहे हैं? तीन। सबसे पहले किसको बैलेंस करने बोला है मैंने? सबसे पहले हमें बैलेंस करना है ऑक्सीजन को। मुझे चार ऑक्सीजन चाहिए, राइट? चार ऑक्सीजन के लिए मुझे यहाँ पे फोर ऐड करना पड़ेगा। क्या ऐड करना पड़ेगा? फोर। ये जो मैं ब्लैक पेन से लिख रहा हूँ, ये सब तुम पेंसिल से लिखने वाले हो। जो मैंने रेड पेन से लिखा है वो तुम पेन से लिख सकते हो,
बट जो मैं ब्लैक कलर से लिख रहा हूँ वो तुम पेंसिल से लिखने वाला। ठीक है, तो पेंसिल से इसलिए लिख रहे हैं बिकॉज ये गलत होगा, हिट एंड ट्रायल मेथड है, इसको रब इरेज करके हम लोग फिर से कर सकते हैं। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे 4 ऐड कर दिया। अब जैसे ही यहाँ पे 4 ऐड कर दिया क्या होगा, ये 4 मल्टीप्लाई हो जाएगा किसके साथ, सारे एलिमेंट्स के साथ। तो अब मुझे बताओ हाइड्रोजन कितना बन गया, हाइड्रोजन कितना हो गया, उसके लिए तुम्हें 4 को 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। 4 2 सा कितना हो जाएगा, 8। तो हाइड्रोजन कितना हो गया, 8। तो यहाँ पे 2 को कैंसिल करके 8 लिख देना पेंसिल से। ऑक्सीजन कितना हो गया, क्योंकि मैंने 4 रखा है तो 4 और ऑक्सीजन के सबस्क्रिप्ट में कौन सा नंबर है, कोई नंबर नहीं है सबस्क्रिप्ट में, कोई नंबर नहीं है मतलब यहाँ पे 1 है, 1 है मतलब 4 1 जा 4 कितना हो जाएगा, 4। ठीक है, मैंने सिर्फ ऑक्सीजन को इक्वेट किया है। अब मुझे बताओ हाइड्रोजन कितना हो गया, हाइड्रोजन यहाँ पे हो गया 8 और इस साइड कितना है हाइड्रोजन, 2। अब मुझे ये 2 हाइड्रोजन को, ऑक्सीजन तो बैलेंस हो गया, ऑक्सीजन का काम हो गया, अब हाइड्रोजन की बात करते हैं। अगर मुझे 2 हाइड्रोजन को मुझे बनाना है 8, तो मैं क्या करूँगा, तो मैं यहाँ पे ऐड करूँगा 4, राइट, क्योंकि 4 टू ज़ा 8 हो जाएगा। तो अब यहाँ पे हाइड्रोजन कितना हो गया, 8, ऑक्सीजन दोनों में बैलेंस्ड है, अब हाइड्रोजन भी बैलेंस हो गया। अब क्या बचा, Fe आयन, आयन यहाँ पे कितना है, 3, यहाँ पे 1 है सिर्फ। तो मैं कैसे यहाँ पे 3 लिख दूँ, यहाँ पे 3 लिख दिया तो हो जाएगा, लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे 3, नहीं लिख सकता, ये क्राइम है, ये केमिस्ट्री में इसको हम क्राइम बोलते हैं। क्यों है क्राइम, क्योंकि मैंने पहले ही बोला था रूल है सबस्क्रिप्ट को नहीं छेड़ना है, सबस्क्रिप्ट को हाथ नहीं लगाना है। तो तुम बोलोगे सर यहाँ पे तो कुछ है ही नहीं सबस्क्रिप्ट, तो मैं तो कुछ भी डाल सकता हूँ ना, नहीं डाल सकते, यहाँ पे कुछ नहीं है मतलब 1 है। ठीक है, 1 हम लिखते नहीं है लेकिन 1 है वहां पे इनविजिबल, उसको मत छेड़ो, आगे यहाँ पे 3 लिख दो ना, अगर 3 लिख दिया तो ये कितना हो जाएगा, 3। अब दोनों साइड आयन बैलेंस, ठीक है, हाइड्रोजन बैलेंस हो गया, ऑक्सीजन भी बैलेंस हो गया, इसका मतलब है ये रिएक्शन है कंप्लीटली बैलेंस, मतलब जितने एलिमेंट्स ऑक्सीजन के, हाइड्रोजन के और आयन के रिएक्टेंट साइड में है, उतने ही एलिमेंट ऑक्सीजन के, हाइड्रोजन के और सिर्फ आयन के, मतलब सिर्फ ऑक्सीजन हाइड्रोजन और आयन के एलिमेंट्स उतने ही है कि कौन से साइड पे, प्रोडक्ट साइड पे। ठीक है, मतलब ये हो गया कंप्लीटली बैलेंस, तुम्हें इस तरीके से बैलेंस करना है। ब्लैक चीज पेंसिल से लिखनी है, स्पेस देना है आगे, और रेड चीज तुम्हें लिखनी है पेन से, या पूरा पेंसिल से लिखो, इरेजर का यूज करो। एक बार पूरा बैलेंस हो गया फिर फाइनल रिएक्शन तुम पेन से लिख सकते हो, कैसे, ऐसे 3 Fe + 4 H2O गिव्स Fe3O4 + 4 H2, ये तुम्हारा फाइनल बैलेंस्ड इक्वेशन है। लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास, लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मैटर, ये सब यहाँ पे फॉलो हो रहा है। चलो चेक करते हैं करेक्ट है कि नहीं। यहाँ पे स्टेप्स वाइज समझा रहे हैं लोग, स्टेप 4 स्टेप 5, ये पढ़ते पढ़ते बूढ़ा हो जाऊंगा मैं। 3 Fe + 4 H2O गिव्स Fe3O4 + 4 H2, परफेक्ट राइट, 384 384 हो गया, ये हिट एंड ट्रायल मेथड पहला वाला हो गया। अरे एक ही समझाया लोग ने यार, बहुत अजीब लोग हैं। चलो और एक लेते हैं हम लोग कोई और एक रिएक्शन लेते हैं। रुको, यहाँ पे एक अनबैलेंस दिए थे ना, बहुत सारे दिए थे। सोडियम + वाटर गिव सोडियम हाइड्रोजन, नहीं ये बहुत पकाऊ लग रहा है। चलो आगे आएगा ना, आगे एक्सरसाइज में आएगा, वो करेंगे, अभी आगे बढ़ते हैं। केमिकल इक्वेशंस कैन बी मेड मोर इन्फॉर्मेटिव। रुको कितना टाइम हो गया, देखते हैं वीडियो को, अरे 1 घंटा होने का आया, ग्रेट, मैं इस लेक्चर को 1 घंटे का ही रखता हूँ, अभी मैं बैलेंसिंग पे आके मैं रुक जाता हूँ। ठीक है, तो अभी मैं 30 सेकेंड्स में ये वीडियो अगर मैं स्टॉप करूंगा तो 1 घंटा एग्जैक्टली कंप्लीट हो जाएगा, एंड देन विल बी अ 1 आवर वीडियो। लेट्स सी इफ आई कैन स्टॉप इन 30 मिनट 30 सेकेंड्स ऑन, नाउ इट इज 20, सो 40 41 42, क्या पका रहा हूँ मैं यार, बंद करते हैं। ठीक है, सो आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो,
मैं तुम्हें बताता हूँ, मैं होमवर्क क्या है मैं ग्रुप में बताता हूँ। सो सी द फुल वीडियो एंड आई विल डिस्कस व्हाट इज द होमवर्क विथ यू इन द ग्रुप, और आई विल सेंड यू द होमवर्क एनी वेज विच एवर वे। यू हैव टू स्टॉप।